जहां से लड़ाया नहीं आते वहां से लड़ाया लाना। भैंसा चराना, दूध धोना, दूसरों का दूध थोड़े उगाना। लेकिन उनके घर में एक डॉक्टर खुर्शीद आरा बेगम एम ए पीएचडी आ गए, बहु बनकर। बेटे लायक थे, अम्मा के बगैर तलाक शादी वही कर लिया होगा, क्योंकि अम्मा बहुत तारीफ करते थे, मेरा बेटा चांद है, हीरा है, मोती है, मेरे को छोड़ को नहीं करता शादी, बोले तो नहीं तलाक नहीं दिए। अम्मा को तकलीफ होती बोल के। तो जब गर्मा की छुट्टियां आई गर्मियों की, तो ला लिए उन्होंने, ला के बिठा ली। तो इन रॉकिंग चेयर के ऊपर गालिब पर डिक्शन देख रहे थे, और बहू साहेबा गालिब पे उपलियां थोप रहे थे कुर्सी के अतराफ, सास साहेबा उन्होंने अपना दीवान पढ़ रहे थे, उन्होंने अपना दीवान, दोनों दीवान खुले हुए थे। अचानक जो है पोस्टमैन पुकारा, पोस्ट ले जाओ। तो बहू उठी और एक डूलती हुई किश्ती की तरह जाने लगी। तो बुड्ढी घूर को देखी पहले उसे, बोली इन्हें चलती सो चाल देखो जो। इन्हें चलती सो चाल देखो जे, होटा कत्ते हैं लाल देखो जे, आई मुंह पो छोड़ी सो बाल देखो जे, क्या बिछाती है जाल देखो जे, मुंह पो छोड़ी सो बाल देखो जे, क्या बिछाती है जाल देखो जे, सीधी शादी है की भटक, शादी मांझे में जाको कटती है, सीधी सा। हर मिश्रा दखनी का एक मुहावरा है, सीधी शादी है की भटकती है, शादी मांझे में जाको कटती है। आज घर में लगा को बैठी मां, घर का कोम्पाउंड उबा को बैठी, वो तो पोटा सदा का दीवाना पूरा बंदर बना को बैठा, वो तो पोट्टा सजा का दीवाना पूरा बंदर बना को बैठी मां, क्या फिराती है कैसा घाली है, एक लट्टू की पूरी जाली, क्या फिराती है कैसा घाली है, एक लट्टू की पूरी जाली है, उजला देखा उछल गया पुट्टा। पीला देखा फिसल गया पुट्टा, मेरे हाथों से क्या करूं मां, साफ पूरा निकल गया पुट्टा, कैसे जाले में उसको पकड़ी है, अदम्य खाने की एक मकड़ी, कैसे जाले में उसको पकड़ी है, अदम्य खाने की एक मकड़ी है। बहु दीवान गालिब का एक सफा उलट कर बोली, न सुनो अगर बुरा कहे कोई, न करो अगर बुरा करे कोई, रोक लो अगर गलत चले कोई, बख्श दो अगर खता करे कोई, जब तो वक्को ही उठ गई गालिब, क्यों किसी का गिला करे कोई। बुड्ढी बोली, कौन गालिब तेरा सग्गा है, कौन गालिब तेरा सग्गा है, कि कलीजे को थाम लेती है, चत्ता दीदा दिलेरी बोलू मां गैर मर्दा का नाम लेती है। बहू हंसने लगी, बुड्ढी बोली, की गे हंसती सो, दांतां तोड़ूंगी, दांत किल्ली बिठा को छोड़ूंगी। बहू बोली, आगे आती थी हाले दिल पे हंसी,
अब किसी बात पर नहीं आती। बुढ़ी बोली, बोलने वाले का मुंह तो दिखता है, तेरी चुमटी नजर नहीं आती। अचानक कौवा घर पे बोल पुकारा। बहू ख्याल बांटने के लिए बोली, कौवा लहरा के छत पे गाता है, तव्वा रह रह के मुस्कुराता है, मुर्गी आंगन में पर सुकाती है, कौन मेहमान घर को आता है, दिल में लड्डू से फूट जाते हैं, शायद मैं कैसे लोग आते हैं। तेरे लोग जो घर को आते हैं, किसके बाबा का को खाते हैं, झाड़ू कांके उजाड़ कंगाला मेरे बच्चे को सब डुबाते हैं, नरम लोग को सब लगड़ते हैं, मिठे बेरा में कीड़े पड़ते हैं, नरम लोग को सब लगड़ते हैं, मिठे बेरा में कीड़े पड़ते हैं, दबने वाले को सब दबाते हैं, नरम लकड़ी को कीड़े खाते हैं, दबने वाले को सब दबाते हैं, नरम लकड़ी को कीड़े खाते हैं। बोली, कौन दर पर किसी के जाता है? बहू बोली, अम्मा कौन दर पर किसी के जाता है, वक्त मजबूर करके लाता है, कौन दर पर किसी के जाता है, वक्त मजबूर करके लाता है, बंदा परवर ये बात है इतनी, बंदा बंदे के काम आता है, कब किसी की हमेशा चलती है, शाम होते ही धूप डलती है। बुड्ढी बोली, तेरी आदत है, हाथ मारेंगे, बाता बाता में बात मारेंगे, अम्मा जैसी है वैसी बेटी है, पावा पकड़े तो लात मारेंगे। हमें चुपके चिपावा धोते हैं, बच्चे सांपा के सांप होते। बहू बोली, मां खट्टी बातों से कल्ब कटता है, दही गिरने से दूध फटता है, खट्टी बातों से कल्ब कटता है, दही गिरने से दूध फटता है, कभी देखा है तुमने अम्मा जान, चांद बढ़ता है चांद घटता है, क्या भरोसा है जिंदगानी का, आदमी बुलबुला है पानी का। आई अंगना झटका को बात करती है तू, मुंडा झटका को बात करती है तू, तेरे दीदे दीवाला हो को जाओ, दीदे मटका को बात करती है तू। बहू बोली, जो कहो तुम सुहे बजा साहब, हम बुरे ही सही भला साहब, नेक तौफीक बस खुदा बख्शे, और कुछ कहिए क्या सिवा साहब, क्या कहें कुछ कहा नहीं जाता, हर सितम अब सहा नहीं जाता। क्या सितम सिर्फ तेरे तोड़े गए, कौन सूबे से दीदे फोड़े गए, हमें दुनिया की सारी दुश्मन थे, कौन दुश्मन कई को दुश्मन से नाता जोड़े गए, कौन बाजा बजा को लाया था, तेरा बाबा उठा को लाया था, हल्दी मेहंदी लगा को लाया था, मीरिया पट्टा छुड़ा को लाया था, पट्टे मिंजे घर में बिठा को लाया रे, अंधा बादशाह बना को लाया रे, गूरी चमड़ी पो चार हरफा पो कांकी चमड़ा उठा को लाया रे, क्या रजीला का जीना जीता है, उसके जूतिया में पानी पीता है, क्या रजीला का जीना जीता है, उसके जूतिया में पानी पीता है, मेरे भाई की एक निशानी थी, अल्लाह करना बोली थी। करना बोली थी, कैसी रानी थी, रंग पीला था पक्के नींबू का, फूट ककड़ी थी, क्या जवानी थी, आई बेटी खुशबू थी हल्की संदल की, एक पत्ती थी कौली पीपल की, इसे जोरू कमा को लाना था, आयता घर में बिठा को लाना था, इन्हें ऊंधा पड़ा था पड़पड़ को, इसे डिगलियां उठा को लाना था, चार पैसे कमा को वारेंगी, मुंह पर जूते हजार मारेंगी। बहू बोली, बातें करती हो किस तरह मी, बात हीरा है बात मोती है,
बातें करती हो किस तरह मी, बात हीरा है बात मोती है, बात लाखों की लाज खोती है, और बात हर बात को नहीं कहते, बात मुश्किल से बात होती, बात हर बात को नहीं कहते, बात मुश्किल से बात होती है, बात सीने का दाग होती है, बात फूलों का बाग होती है, बात नेकी सवाब होती है, बात कहरो अजाब होती है, बात बरगे गुलाब होती है, बात तेगे ताब होती है, बात कहते हैं रब अरनी को, बात उम्मुल किताब होती है, बात हीरा है बात मोती, बात लाखों की लाज खोती है, और बात हर बात को नहीं कहते, बात मुश्किल से बात होती है, बात सीने का दाग होती है, बात फूलों का बाग होती है, बात नेकी सवाब होती है, बात खैरो अजाब होती है, अरे बात बरगे गुलाब होती है, बात तेगे इताब होती है, बात कहते हैं रब्बे अर्नी को, बात उम्मुल किताब होती है, बात बोले कलीम हो जाए, सुनने वाला नदीम हो जाए, बात खंजर की काट होती है, बात खंजर की काट होती है, बुड्ढी बुढ़ी अम्मा मंजे खंजर की काट बोली ना, मुझे पिड़खई सो नाट बोली ना, दिख के मुर्दे की खाट बोली ना, घुड़पो फेंके सो टाट बोली ना, मुझे चिपक्या सो चंबू बोली ना, मुझे तड़खिया सो बंबू बोली ना, लाल मुकनी समझीजे, मुझे दुनिया की कुटनी समझीजे, मुझे फुट्टी सो फुकनी समझीजे, मुझे दम्मे की धुकनी समझीजे, मरा दाने दे पीठ फोड़ूंगी, तेरी तुर्बत बना को छोड़ूंगी, यत्ते जाते हैं तू भी जाना गे, आको खैदस तुझे ले जाना गे, घस को मिर्चा तुझे लगाना गे, भाको जिंदा तुझे जलाना गे, पूरे पीड़ा के हाथा जोड़ूंगी, मिठे घोड़े बना को छोड़ूंगी, उदली शक्कर के चोंगे तोड़ूंगी, पांच नारियल मावू फोड़ूंगी, मेरे दिल को सुकून मिल जाएगा, सुख की डाली को फूल खिल जाएगा, उसकी आंख में आंसू आ गए कि मेरे माँ बाप ने सिर्फ लड़के को देखा, लेकिन माहौल को देखना बहुत जरूरी था। बोले फिर तालीम याफ्ता बेटी आंख में आंसू भरकर उस जाहिल औरत के पास छूकर बोली, माँ हम घर आने की शान रखते हैं, इल्म जहालत के कदमों पर झुक गया, बोला माँ हम घर आने की शान रखते हैं, बंद मुट्ठी की आन रखते हैं, घर की इज्जत का पास है वरना हम मुंह में जबान, हम घराने की शान रखते हैं, बंद मुट्ठी की आन रखते हैं, घर की इज्जत का पास है वरना हम भी मुंह में जबान रखते हैं, अपनी तालीम रोक देती है, बात बढ़ते ही टूक देती है, ये न भूलो कि तुम भी बेटी हो, बेटी हर घर की एक अमानत है, बेटी मरियम है बेटी जोहरा है, बेटी रहमत है बेटी जन्नत है, बेटी मरियम है बेटी जोहरा है, बेटी रहमत है बेटी जन्नत है, बेटी कहते हैं बेजबानी को, बेटी कहते हैं बेजबानी को, बेटी फत्तर की एक मूरत है, एक बेटी जो अपने घर को आती है, अपनी बेटी भी घर से जाती है, ये ना भूलो।